जल्दी कर ले, कोई दिक्कत नहीं, वैसे उतारना वैसे उतार लो, कोई दिक्कत नहीं है। नंबर 3 कहीं और चला गया, शूटिंग रेंज। Head toward this point. I'm really sorry. नीचे गिर गया बे। नहीं हो पाएगा सर। वेक्टर लेने दो यार, वेक्टर बनता दो यार। Watch out! There's an ambush. Play it safe. शिकारी ने मिली दिखी। 3 बंदे बचे हैं, एक बंदे रुक जा मेरा जा रहा है, इधर से भी कोई मार रहा है। तो ना मिल जाओ। गोली नहीं है यार भाई। मैं क्या भाई वहाँ आ जाओ कोई दिक्कत नहीं। Enemies ahead! गने नहीं निकल रहे हाथ से। जो गोली भी नहीं है यार मेरे पास अब। आप यूजी ले सकते Enemies ahead! तो इसको पता है सिग्नल टैप मार रहा है वो, तेरे को तो हिल को मिला हुआ से। भाई कंटेनर में ध्यान से। Help! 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 अरे ब्रो एक सेकंड रुक जा यार। Help! शांत हो जा यार। एनिमी आ रहा है यार।
Watch out! Watch out! I need attachments. I need attachments. I need consumables. I need consumables. यार इधर आ जा। Form up. शांत हो जा यार। नहीं लेनी फाइट तो मत ले। हाँ एक्शन गेम लाइट बंद कर मैं लैपटॉप ऑन कर रहा था देखा वो लाइट ऑन हो। राहुल वहाँ पे बंदा है ध्यान से। I need attachments. नेटवर्क गाना बज जा बॉस दे। ठीक है कह रहा हूँ साइड हो जा थोड़ा सा। भाई मुझे गोली दे दे 7 का 7 का। I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo. क्या चाहिए? एमो है। किसके चाहिए भाई? भाई एमो प्लीज। Let's go. अरे भाई दे दो प्लीज। I'm really sorry. कंटेनर के ऊपर से आ रहा है। अच्छा खेला भाई आपने। अरे भाई हमारा प्रो है। एक उधर से मार रहा है। मार दिख भी तो नहीं रहा मुझे। ऊपर से मार रहा है। भाई मेरे को मेडिसिन भाई बेकार है यहाँ पे अपना। ओ भाई मेरे को जाना है यार। मेरे पास कुछ भी नहीं है। गाड़ी भी नहीं है। बताया तो मत बताओ तो मत जाना तो चलेगा। अभी मतलब दिख भी नहीं रहा यार वो बंदा कहाँ से मार रहा है। मेरे पास बैंडेज भी नहीं है भाई, ड्रिंक भी नहीं है, हील भी। अबे भाई जब तक फाइट नहीं लेगा किसी को छीनेगा नहीं क्या लूटता रहेगा। Marked a location. राहुल तू वहाँ कहाँ जा रहा है? कुछ भी नहीं है यार इसके पास तो। चट्टानी उठा रहा हूँ अब क्या करूँ। पड़ी डीपी से मार रहा है यार। Enemies ahead. तो जोन में जाओ। और ले पेल दिया बे पेल कहाँ से आ रहा है? स्मोक है किसी के पास? हेल्थ किट भी नहीं है यार। लोड लग गया। राहुल गाड़ी लगा सकता है। गाड़ी है ना आपके पास? उतर भाई 4 नंबर उतर पीछे की गाड़ी।
अरे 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 भाई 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 भाई, अरे मैं दोबारा नॉक हो जाऊंगा यार। बैंडेज नहीं है क्या आपके पास? अरे नहीं है ना ब्रो। सॉरी यार। राहुल तेरे पास है कोई चूतिया 4 बैंडेज? नंबर बैंड से मेरे पास तो बंदे हैं चलो और कुछ नहीं है। और गेम भी है प्लेयर मजे वहां डर लगी। बताओ तुम दो I need consumables. ब्रो बैंडेज दे दो यार। नंबर 4 दोबारा मर जाऊंगा यार, फायदा नहीं है ऐसे खेल के। पता नहीं है भी तो बहुत दूर है यार। चल जाओ ना यार, कहाँ जा रहा है? यार ड्रामा बन गया यार गेम में। कोई बैंडेज तक तो मिल नहीं रहा मुझे यार, दे नहीं रहा कोई। कहाँ से होगा फिर हमारा लोन? दे बढ़िया हुआ हमारा। बढ़िया हुआ भाई। भाई हेल्थ का थोड़ा देख लो। ये ड्रामा होता है साला, जल्दी मर गया। कहाँ से पीछे तेल दिया बस कोई पीछे बहुत एक आ रहा है। भाई हील घर में रह ले, घर में राइट में जो घर है। बंदे बच रहे हैं। उतर ही नहीं पाया तो